क्योंकि हदीस में आता है कोई पैगंबर ऐसा नहीं है ऐसे नहीं है जिन्होंने बकरियां ना चराई हों। तो जब इतने सारे फायदे हैं तो यार पाल लो, क्या जा रहा है इसमें। फिर हदीस में आता है बकरी वालों में तवाज़ो होती है। रूहानी फायदा भी हो गया कि नहीं हो गया। बकरी पालने वाला तकब्बुर नहीं करता। लैंड क्रूजर के साथ तस्वीरें खिंचवाओगे किबर आएगा, बकरियों के साथ तस्वीरें खिंचवाओगे तकब्बुर नहीं आएगा। मैं तो अब कोई आता है ना सेल्फी लेने के लिए, अपनी बकरी को भी साथ में लेकर आता हूं, बकरी को भी साथ में, भाई इसकी भी इज्जत होनी चाहिए। और फिर आपको वैसे में एक बात बता दूं, जानवर पालने वाले लोग जो होते हैं ना, हलाल जानवर, कुत्ते बिल्ली नहीं, हलाल जानवर पालने वाले लोग डिप्रेशन से भी बचे रहते हैं।